الرحمن الرحيم حضرات دنیا میں ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ میری زندگی اچھی گزرے اچھی زندگی گزارنے کے لیے اب اس کے اپنے ذہن میں کچھ پیمانے ہوتے ہیں کچھ میٹرز ہوتے ہیں کہ جب یہ چیزیں مجھے ہوں گی تو میری زندگی اچھی گزرے گی لیکن کبھی ایسا ہوتا ہے کہ وہ پیمانے پورے ہو گئے پھر بھی زندگی اچھی نہیں مثلا ہم ایسے ہر شخص سے سمجھتا ہے کہ اچھی زندگی کے لیے ضروری ہے کمائی کا کوئی اچھا ذریعہ ہو چاہے بزنس چاہے ملازمت چاہے مزدوری چاہے انڈسٹری کوئی نہ کوئی ذریعہ ہونا چاہیے تو میری زندگی اچھی گزرے گی بلا شبہ یہ بات صحیح ہے انسان کو کمائی کا کوئی اتنا کم ذریعہ ضرور ہونا چاہیے مگر اس کے باوجود زندگی اچھی گزرے کوئی ضروری نہیں انسان یہ سمجھتا ہے میری پسند کی شادی ہو جائے میرا پسند کا مجھے مکان مل جائے اس کے بعد میری زندگی اچھی گزرے گی حالانکہ ایسا بھی ہو سکتا ہے یہ دونوں چیزیں ہو گئیں پھر بھی زندگی اچھی نہیں اچھی زندگی گزارنے کے لیے اور بھی کچھ چاہیے صرف پیسہ نہیں صرف مکان نہیں صرف دولت نہیں صرف عیش نہیں اور بہت کچھ چاہیے وہ اور بہت کچھ چاہیے اگر وہ ہوتا ہے تو زندگی اچھی گزرتی ہے اور وہ سب نہیں ہوتا ہے ان تمام چیزوں کے ہونے کے باوجود زندگی اچھی نہیں گزرتی جناب دونوں میاں بیوی شاندار جاب کر رہے ہیں دولت خوب آ رہی ہے پھر بھی زندگی اچھی نہیں بہت عالیشان مکان ہے ماں باپ نے بہت بڑی پراپرٹی چھوڑی ہے ٹھیک ہے زمینیں بھی ہیں فیکٹری بھی ہے اس کے باوجود زندگی اچھی نہیں دراصل زندگی کے اچھی ہونے کے لیے اور بہت کچھ چاہیے اب وہ بہت کچھ کیا کیا چاہیے وہ سب تو نہیں ان میں سے میں تو پانچ چیز میں ارض کر رہا ہوں اس امید کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ شانو مجھے بھی ان پانچ چیزوں کو پر جمنے فالو کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور سننے والے بھائی جہاں تک یہ آواز پہنچے ان تک پہلی بات کامیاب اور اطمینان بخش زندگی کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہمارے ذریعے سے کسی کو کوئی تکلیف نہ ہو اگر آدمی یہ کرنے میں کامیاب ہو گیا کہ میری زبان سے میرے رویے سے کسی کو کوئی تکلیف نہیں پہنچ رہی ہے تو زندگی بڑی آرام دہ گزرے گی کیونکہ جب یہاں سے کسی کو تکلیف نہیں پہنچے گی تو وہاں کی تکلیفوں سے بھی بچ جائے اور یہ آسان نہیں جب انسان یہاں سے کسی کو تکلیف نہیں پہنچائے گا تو ریئیکشن میں جو تکلیفیں آنے والی ہیں ان تمام تکلیفوں کا وہ نفی میں چلی گئی دنیا میں بہت ساری الجھنیں پریشانیاں رد عمل میں آتی ہیں ہم سے کوئی غلطی ہوئی ہم نے کوئی غلط قدم اٹھایا چاہے زبان سے چاہے ہاتھ سے تو مقابلے میں وہاں سے ریئیکشن آ گیا اور پریشانی میں پھنس گئے تو ہم اگر یہ طے کرنے میں کامیاب ہو گئے اور اپنے آپ میں اپنانے میں کامیاب ہو گئے کہ ہمارے ذریعے سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے تو جناب بے شمار الجھنوں سے بچ جائیں گے شوہر کے ذریعے سے بیوی کو تکلیف نہ پہنچے تو بیوی کی بے شمار ان تکلیفوں سے شوہر بچ جائے گا جو ریئیکشن میں آتی بھائی کے ذریعے سے بھائی کو تکلیف نہ پہنچے تو اس بھائی کے ذریعے سے ان تمام تکلیفوں سے ہی بھائی بچ جائے گا جو رد عمل میں آنے والی ہے غرض یہ کہ تکلیفیں جو دوسروں کی طرف سے آتی ہیں کچھ تو آتی ہیں ان کی خرابی کی وجہ سے کچھ آتی ہیں رد عمل میں جب یہاں سے ہم نے ایکشن نہیں کیا تو وہاں سے ریئیکشن کے ذریعے سے تکلیف آنے والی نہیں تو کم ہو جائیں گے اور ادھر سے پھر ہم جب ہمارا رویہ جب ایسا ہو کہ ہمارے ذریعے سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے تو ہم اخلاق پاتے ہیں اور اخلاق میں انسان کے روح کو سکون ملتا ہے کہ کم سے میرے ہاتھ سے کسی کو تکلیف پہنچی اور جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ چاہتے تھے میرا امتی ایسا ہی ہونا چاہیے اس کے ذریعے سے کسی کو تکلیف نہ ہو اب دیکھیں اللہ کے نبی نے کیا فرمایا مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے اب مسلم منسلم مسلمون بلسانی ویتی مسلمان وہ ہے جس کی ہاتھ اور زبان سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے یعنی والدین کے ذریعے اولاد کو نہیں شوہر کے ذریعے بیوی کو نہیں بھائیوں کے ذریعے بھائیوں کو نہیں پڑوسوں کے ذریعے پڑوسی کو نہیں دکاندار کے ذریعے کسٹمر کو نہیں کسٹمر کے ذریعے دکاندار کو نہیں افسر کے ذریعے ماتحتوں کو نہیں پولیس کے ذریعے پولیس کو نہیں کسی کو نہ یہاں تک کہ ہمارا دین تو ہم سے یہ مطالبہ کرتا ہے کہ تمہارے ذریعے سے جانور کو بھی تکلیف نہیں پہنچنی چاہیے تو اب اگر ہم اپنے آپ کو اس مزاج پر کھڑا کرنے میں کامیاب ہو گئے کہ ہمارے ذریعے سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے اور ہم اپنا موضوع بنائیں
हम अपना टारगेट रखें कि हम इस हाल में रहेंगे कि सुबह से शाम तक मैं गुजारूंगा, आज मैंने किसी को तकलीफ नहीं पहुंचाई, न किसी इंसान को, न किसी जानवर को, न किसी कड़े मकोड़े को, और शाम को अपने आप को अप्रिशिएट करूंगा, बहुत अच्छा आज तुम्हारा दिन ऐसा गुजरा है, तुम्हारे हाथ से तुम्हारी जुबान से किसी को कोई तकलीफ नहीं पहुंची। दुकानदार दुकान पर बैठा हुआ है, मुलाजिम ऑफिस में है, अफसर कुर्सी पर है, चपरासी खड़ा है, मजदूर मजदूरी कर रहा है, पढ़ाने वाला पढ़ा रहा है, डॉक्टर पेशेंट को देख रहा है, हर आदमी अपने अपने जॉब में है, अपने अपने कामों में है, इंसानों के साथ जिंदगी गुजारनी है। शाम को अपने आप को मीटर लगा के देखें आज तुम्हारे जरिए से किस किस को तकलीफ पहुंची है, अगर जवाब दें किसी को नहीं तो अपने आप को अप्रिशिएट करें कि आज तुम्हारे नाम आमाल में आज जो तुम्हारा वही खाता चला गया उस वही खाते में किसी मखलूक पर जुल्म नहीं है और तुम उस कैटेगरी में दाखिल हो गए आज जिसके बारे में अल्लाह फरमाते तुम बेहतरीन, तुम बेहतरीन, क्योंकि तुम्हारे हाथ से मेरी किसी को मखलूक को तकलीफ, तुम बहुत बेहतरीन, आज का दिन मेरा बेहतरीन इंसानों के जैसा गुजरा। उसूल नंबर एक। उसूल नंबर दो, अगर दूसरों से तकलीफ पहुंचे तो यहां से हमारे सामने दो ऑप्शन है, या हम इंतकाम लें या माफ करें। अगर हम इंतकाम लेंगे तो इंतकाम का सिलसिला चलता रहेगा, और अगर हमने माफ कर दिया तो वो सिलसिला वही रुक जाएगा। अगर हम माफ करने के मिजाज अपनाने में कामयाब हो गए तो बेशुमार उलझनों से बच जाएंगे। मतलब मान लीजिए बीवी से गलती हो गई, अब अगर आपने अवॉइड कर दिया तो कोई बात नहीं, हो जाता है, तो सिलसिला वही रुकेगा। लेकिन अगर आपने केस बढ़ा दिया और मुसलमान लीजिए हमसे कहा तुमको तमीज ही नहीं, तुमने सीखा ही नहीं कुछ, तुम इस तरह का कुछ मना बोले, तो या तो वो बीवी रिएक्शन में जवाब भी कुछ कहेगी या दिल में कुदूरत रखेगी, और खुद में कदूरत रखेगी वो रूठी रहेगी, और जो उसका रूठा रहना है वो आपको मैं परेशानी में डाल दे। और इसके मुकाबले में अगर आपने पहले ही मरहले पर माफ करने का मिजाज अपनाना बहुत बड़ी बात है, और अगर आदमी इस मिजाने में कामयाब हो गया, इस मिजाज के अपनाने में कामयाब हो गया कि दूसरे की गलती पर एक्शन लेने के बजाय अवॉइड करने के मिजाज अगर आ गया तो बेशुमार उलझनों से बच जाएंगे। इंसान जिंदगी के बेशुमार तलखियों को खत्म कर देता है अपने इस मिजाज के जरिए से, और उसके मुकाबले में अपने लिए उलझने पैदा कर देता है इस मिजाज के बरखिलाफ अगर मां बड़ी बात पर रिएक्ट करने का मिजाज, ये छोटी बात पर रिएक्ट करने का मिजाज टकराव पैदा कर देता है, और उसमें अपने आप से लड़ना होता है, बर्दाश्त करना दर हकीकत अपने आप से लड़ना है, और इसके लिए ईमान वाले के लिए सबसे बेहतरीन नमूना मोहम्मद रसूलुल्लाह। आपके खिलाफ जितने एक्शन हुए चाहे अपनों ने किए चाहे गैरों ने किए, आपका रद्दमल क्या था? सिर्फ माफ करना, सिर्फ माफ करना, कभी कोई इंतकाम नहीं लिया किसी से इंतकाम, और जब इंतकाम लेने के पोजिशन में आप मुकम्मल तौर पर थे और बदला दे सकते थे, आपने आप अंदाजा करें एक औरत हुजूर के सामने आती है तो हुजूर ने पूछा तुम हो वो जिसने मेरे चचा का जिगर चबाया था? उसने कहा जी मैं हूं। तुम हो वो जिसने मेरे चचा हमजा का जिगर चबाया था? उसने कहा मैं। तो उस वक्त अल्लाह नबी आसम को कितना सख्त रद्दमल जाहिर करना चाहिए। कोई दूसरा होता है कहते तुम कैसे मेरे सामने आ गए, तुमने हिम्मत कैसे की मेरे सामने आने की, और फौरन ऑर्डर कर देते इसको गर्दन उड़ा दो, ये है वो और जिसने, जानवर भी ऐसा नहीं करेगा। लेकिन जिंदा वही खातून थी अबू सुफयान की बीवी, हिंद वहां की बड़ी रईस औरत, और हजरत हमजा का जिगर निकाल कर उसने चबाया था। यह अब कश्मीरी लोग जुमला बोलते हैं चमे रफ, मगर चुमत ऐसे कह, लेकिन अगर किसी इंसान के बारे में हमने सुना उसने फला आदमी का मर्डर किया और बाद में उसका खून दिया तो कहेंगे ये तो जानवर से ज्यादा बदतर है, जानवर भी ये नहीं करता है। तो उस औरत ने वही करके दिखाया, तो उसने खून तो नहीं दिया लेकिन उसने क्या किया था, अगर हमजा का जगह जबाया, लेकिन अल्लाह के नबी अलैहि सलाम ने कोई हिला नहीं किया, कोई नाराजगी नहीं, माफ कर दिया, कोई इंतकाम नहीं दिया, और साथ में कलमा पढ़ाया और बैत किया, और बैत करते करते जब उसे कहा तौबा करो आइंदा जिनाकारी नहीं करोगे, उसने कहा शरीफ खानदान की औरत, शरीफ औरत जिनाकारी कर सकती है? फरमाया अच्छा तौबा करो अपनी औलाद को कतल नहीं करोगे? कहा वो तो सारे हमारे मार दिए, आपने हमारा बचा कौन है? आप हमसे कह रहे हैं कि औलाद को, यानी रिएक्ट कर रही है वो, लेकिन अल्लाह के रसूल यहां से हंसते हैं, कोई नारगवारी का जुमला नहीं फरमाया। ठीक, उसका फरमाया खबरदार हराम माल नहीं खाओगे, उसने खट से कहा मेरा शौहर थोड़ा कंजूस आदमी, उसकी जेब से कुछ पैसा निकालना पड़ता है, उसकी इजाजत है या नहीं? मेरा शौहर नजरू बिस्सी को वो बड़ा कमीना आदमी है और बड़ा कंजूस आदमी है, तो देता नहीं है पूरा खर्चा, और जितना मुझे चाहिए उतना मुझे मिलता नहीं है,
तो उसकी जेब से थोड़ा सा कुछ निकाल सकते हो या नहीं। खैर आप मुझे ये नहीं बताना है कि अल्लाह उनको क्या क्या इजाजत होगी, समझाना यह है कि अगर हमारा मिजाज ऐसा बन गया कि हम हर चीज पर रिएक्ट करने वाले न हों, अवॉइड करने के मिजाज अगर आ गया, तो जनाब बेशुमार उलझनों से बच जाएंगे और बेशुमार उन जगहों पर जहां हमारी खुशियां खत्म होने वाली थी, वो खुशियां खत्म होकर तलखियां पैदा होने वाली थी, वो तलखियां दब जाएगी और खुशी वापस आएगी। अल्लाह ताला शानो कुरान करीम में फरमाते हैं ईमान वालों की अहम तरीन खसूसियत है वल आफीना अनिल नास, लोगों को माफ कर। तो दो बात, मुठू बनाए, गलती हो जाए तो माफी मांगो, दूसरे से गलती हो जाए तो माफी कर दो, माफी मांगो, माफ कर दो और माफी मांगो, दूसरे से गलती हो जाए एक्शन मत हो माफ करो, खुद की गलती हो जाए अकड़ो मत और अपनी गलती को जस्टिफाई करने की कोशिश मत करो, फौरन ऐसा करो गलती हो गई माफ। और उसके लिए इससे बड़ा नमूना एक ईमान वाले के साथ क्या के लिए क्या हो सकता है कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अखीर उम्र में जब हुजूर बीमार थे, मस्जिद नहीं आ सकते थे, बीमारी की वजह से मस्जिद में नमाज पढ़नी छोड़ दी थी, दूसरा इमाम हजरत अबू बकर सिद्दीक मस्जिद में इमाम मुकर्रर कर दिए गए थे, एक दिन अल्लाह के नबी चलते चलते बड़ी मुश्किल से पहुंचे और दो सहाबियों के कंधों पर हाथ रखा और बड़ी पांव घसीट घसीट करके आए और मिंबर पर आकर बैठे और कई बातों के साथ ये भी फरमाया अगर मेरे हाथों से किसी पर कोई ज्यादती हुई हो तो आज ही बदला ले लो और यह बदला माफ कर। अल्लाह के नबी ने बदला देने के लिए तैयार हो गए और माफी मांगी। साहबी खड़े हो गए थे तो यार उसने आपने मेरे पेट पर डंडा मारा था उसको मुझे बता दे, हदीस में है। जब वो साहबी खड़े हो गए कि आपने मेरे पेट पर डंडा मारा था उसको मुझे बता दे, तो मस्जिद में मौजूद तमाम सहाबा हैरतजदा रहे थे, क्या ये वाकई इतनी हिम्मत कर रहा है कि हुजूर से बदला देगा। लेकिन अल्लाह के ऐसा माफी मांगने के लिए तैयार हुआ, माफी गलती हो जाए दूसरे से तो माफ कर दें और अगर खुदा न खास्ता खुद से गलती हो जाए तो माफी मांगे। माफी मांगना और माफ कर देना जो अहम तरीन उसूल है, इसके जरिए से इंसान बेशुमार उलझनों से बच जाता है और अपना माहौल बिल्कुल ठीक रहता है। आपके ऑफिस का माहौल, आपके घर का माहौल, आपके जहां भी माहौल अच्छा रहेगा। तीसरी बड़ी अहम तरीन चीज है वो समझने की है, मगर अगर वो समझ में आ जाए और अपनाने में हम कामयाब हो जाए, वो क्या है, छोटे मामले को बड़ा मामला नहीं माना चाहिए। छोटे मामले को बड़ा मामला बनाने के नतीजे में बहुत नुकसान होते हैं और बड़े मामले को छोटा मामला बनाकर दबा देने के नतीजे में बड़े नुकसान चिंता बन जाते हैं। कश्मीरी जुबान में जुमला बोला जाता है कसम खोल के जहर खोल बोला, यानी जो मामला जित उसको वही दबा दो। अगर हम इसको समझ लेंगे और अमलाने में कामयाब हो गए तो जनाब वाला बेशुमार उलझनों से बच जाएंगे। जिसकी बस एक मिसाल अर्ज करता हूं, तफसील का वक्त नहीं है, मैं मिसाल बताता हूं। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना से आए मक्का मुकर्रमा उमरा करने के लिए। हालात वो थे कि मक्के वालों के साथ जंग चल रही थी, जंग बंद नहीं हुई थी। मक्के वालों को जो ही पता चल गया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साथियों के साथ मक्के में दाखिल होना चाहते हैं, उन्होंने कहा हम सवारी नहीं पैदा होता हम आने देंगे और अगर वो आगे बढ़ गए तो तलवार उनका सामना होगा, गया हम मक्के में दाखिल नहीं होने देंगे। और अल्लाह के नबी सब एहराम की हालत में है, तकरीबन 1400 सहाबा हुजूर के साथ थे, मक्का के करीब पहुंचे, जगह का नाम हुदैबिया है, आज उसे शुमैसिया कहते हैं, वहां रुके और मक्के वालों की तलाश भेजी कि भाई देखो हम लड़ने नहीं आए हैं, हम तो उमरा करेंगे वापस चले जाएंगे, इसलिए बेहतर है तुम्हारे लिए पर हमारे लिए भी तुम इसे गलत इरादे से सामने मत आओ और ये जो तुमने इरादा कर रखा है कि हम आने नहीं देंगे ये अच्छी बात नहीं है। समझाने के लिए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने एक को भेजा दूसरे को भेजा, लंबी तफसील उसकी है, लेकिन बहरहाल वो मानने को तैयार नहीं थे। वो कहते थे अगर आप आगे आएंगे तो हम तलवार से हमला करेंगे और मक्के में दाखिल आपको नहीं होने देंगे चाहे आप कुछ भी करें। और उधर से अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम चाहते थे मक्के में दाखिल होना क्योंकि हुजूर ने ख्वाब भी देखा था। बहरहाल आखिर में क्या हुआ, वहां से वफद आया, हुजूर के साथ मुज़ाकरात हो गए, मुज़ाकरात में उन्होंने डिसाइड कर दिया कि ऐसा करते हैं अब आप भी आए हुए हैं तो वापस जाना चाहते नहीं हैं और हम भी तय किए हुए हैं कि हम आपको मक्के में दाखिल नहीं होने देंगे तो हम अपनी जिद पर कायम हैं और आपकी मजबूरी है कि आप वापस नहीं जाना चाहते तो अब हम तजवीज पेश करते हैं ऐसा करें आप इस साल वापस चले जाए अगले साल आ जाए तो हमारा मुतालबा भी पूरा हो जाएगा। हम कह सकेंगे देखो हमने नहीं आने दिया और रहा आपकी आपका मुतालबा तो आप अगले साल आ जाइए हम आपको रोकेंगे। अल्लाह के नबी ने सोचा इसको करना चाहिए या नहीं, हम यहीं से वापस निकल जाए और अगले साल आएंगे और इस तरह के और कई सारी शर्तें उन्होंने रखी सामने। अल्लाह के नबी ने बहुत दूर तक सोचा
आपने फरमाया बहुत अच्छा ठीक है, इसके बाद और क्या होगा? कहने अगर आप हमारी ये बात मान लेते हैं, आप यहां से वापस चले जाएंगे, अगले साल आ जाएंगे, तो हम आपके साथ जंगे बंद कर देंगे और हम आपके साथ हमारी कोई लड़ाई नहीं रहेगी। अल्लाह के नबी ने यह सारी बातें सुनी और फरमाया हाँ ठीक है, बहुत हम यहां से वापस चले जाएंगे, अगले साल आएंगे, तुम्हारे साथ जंग हमारी बंद हो गई और आज के बाद तुम भी हम पर हमला नहीं करोगे। हमला तो वही करते थे, अल्लाह के नबी तो मदीना से मक्का कभी हमला करके नहीं आए, हमला करके वही आते थे मदीना से। बदर में उन्हें हमला किया, उहद में हमला किया, कारण हम जंगे उन्हीं की तरफ से थी, मुखालफतें उन्हीं की तरफ से थी, रुकावटें उन्हीं की तरफ से थी। उन्होंने कहा हम जंग बंद कर देते हैं, बस हुजूर में खुशी हो गई कि अगर हमें ये कुर्बानी देनी पड़े कि हम कहने कहावा जाए बगैर वापस चले जाएंगे और उसके नतीजे में इनके साथ जंग बंद हो जाएगी, मेरा रास्ता खुल जाएगा, मैं सारी दुनिया को इस्लाम की दावत दूंगा। ये सब जब तय हो गया तो डिसाइड हो गया, लिखा जाएगा, तहरीर मतलब लिखा जाना है। बुखारी शरीफ में भी है, सीरत की किताबों में भी है कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु को बुलाया और फरमाया लिखो। अब मक्के के काफिरों की तरफ से वफद सामने बैठा है और इधर से जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अली लिखने वाले, उन्होंने फरमाया लिखो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उन्हें फौरन एतराज़ किया, ये क्या लिखा आपने, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, हम नहीं मानते बिस्मिल्लाह, आप वही लिखे जो आज तक हम लिखा करते थे अपनी तहरीरों में, हमारे डॉक्यूमेंट्स में हमारे दस्तावेज में जो लिखा जाता था वही लिखे, ये नहीं। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया ठीक है सब वही लिखेंगे, चलो लिखो वही इसमें अल्लाहुम्मा। उसके बाद फिर अल्लाह के नबी ने फरमाया लिखो आगे हादा मा काज़ाहु मोहम्मद रसूलुल्लाह, ये फैसला कर रहे हैं मोहम्मद रसूलुल्लाह। तो साहबी ने कहा यह क्या लिखा आपने रसूलुल्लाह, हम तो आपका रसूलुल्लाह नहीं मानते। अल्लाह के नबी ने फरमाया मैं तो रसूलुल्लाह हूं। उसने कहा हम तो नहीं मानते आपको रसूलुल्लाह, झगड़ा तो इसी पर है, अगर आपने रसूलुल्लाह मिटा दिया तो ठीक और अगर नहीं तो हमारा एग्रीमेंट खत्म, हम नहीं करेंगे वहां। अब अगर जनाब रसूल फरमाते रसूलुल्लाह लिखा जाएगा चाहे कुछ भी हो, वो कहते हैं हम नहीं मानेंगे फिर वायदा नहीं होगा फिर चाहे कुछ भी हो, तो वो अपनी अकड़ पर आते और अल्लाह के नबी अगर फरमाते रसूलुल्लाह नहीं मिटाया जाएगा, अल्लाह ने तो मुझे बनाया ही है रसूल, तुम न मानो तब क्या होगा, इसलिए मुझे रसूलुल्लाह रहेगा ये नहीं मिटेगा चाहे कुछ भी हो जाए। वो कहते हैं हम भी एग्रीमेंट नहीं करें चाहे कुछ भी हो जाए, फिर क्या होता आगे, आगे या तो हुजूर आगे निकलते तो जंग हो जाती और न जाने कितने सहाबा अहराम की हालत में लड़ भी नहीं सकते थे, क्योंकि अहराम की हालत में मक्खी नहीं मार सकते, बाल नहीं उखाड़ सकते, तो जंग कैसे करेंगे, कर नहीं सकते थे। इस ऐसी सूरत में अल्लाह के नबी ने फरमाया हजरत अली से अली मिटा दो रसूल, या रसूल मैं तो नहीं मिटा सकता, ये ला अमरू का अबद अंजा था, मैं अपने हाथ से नहीं मिटा सकता। अब अगर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम उसको पॉइंट ऑफ प्रस्टेज बनाते, मसले एक वकार बना देते, तो नतीजा क्या होता, वो अगली तारीख जो बनने वाली थी वो अगली तारीख नहीं बन सकती थी। अल्लाह के नबी फरमाया ठीक है रसूलुल्लाह मिटाते हैं, आपने अपने हाथ से क्रॉस लगाया और नीचे फिर लिखा हाजा मा काज़ाहु मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह, ये फैसला कर रहे हैं मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह, रसूलुल्लाह का लफ्ज काट दिया और उसके बाद एग्रीमेंट हो गया, दस्तखत हो गए और सहाबा को बड़ा मुश्किल हो गया उस वक्त। इसके बाद हुजूर वापस तशरीफ ले गए, इस एग्रीमेंट के नतीजे में ठीक है जब वापस पहुंच गए तो तारीख एकदम बदल गई। क्या तारीख बदल गई, मदीने जाते ही आपने दुनिया के तमाम बड़े बड़े बादशाहों को इस्लाम कबूल करने की दावत दी, जो हो ही नहीं सकती थी उस समय। नंबर दो, अरब के तमाम कबाइल में इस्लाम कबूल करने के लिए बहुत रवाना हो गए। नंबर तीन, हुजूर के मुकाबले में खतरनाक दुश्मन था जिसको जहां से हेल्प मिलने वाला था मक्के वालों की तरफ से, ठीक है मक्के वालों के साथ एग्रीमेंट हो गया, वो कुछ नहीं कर सकते थे, अब जंग बंद हो गई, वो दूसरा दुश्मन जो था वो इंतजार में रहा, वहां से मदद आएगी, मदद आएगी, वो आएगी, ठीक है नतीजा हुआ वो दुश्मन भी खत्म हो गया, वो था खैबर की यहूदी। तो मदीना दो ताकतों के बीच में था, इधर मक्का है इधर खैबर, ये दोनों मिल करके इससे पहले हमला कर चुके थे, आज का भी खतरा था। अल्लाह के नबी ने दूर अंदेशी इख्तियार करके इनके साथ एग्रीमेंट कर लिया, वायदा हो गया ये बाकी रह गए। उसके बाद जब खैबर पर हमला हुआ तो मक्के वाले उनकी कोई मदद न कर सके, क्यों नहीं कर सके, क्योंकि हुजूर ने उनके साथ वायदा कर लिया था और उनकी चाहतों के मुताबिक वायदा कर लिया था। नतीजा क्या हुआ, दो साल गुजर गए, दो साल गुजर गए, एक तो आलमी सतह पर मोहम्मद रसूलुल्लाह का नाम आ गया, दूसरे अरब के कबाइल में इस्लाम फैल गया। दो साल गुजर गए, उस वक्त सिर्फ 1500 मुसलमान आपके साथ थे, दो साल के बाद 10,00,000 मुसलमान जमा तैयार हो गई और मक्का बड़ी आसानी के तहत हुजूर के कब्जे में आ गया। उस वक्त ऐलान हो गया, वो जो दस्तखत वहां हुए थे उस दिन फतह का फैसला हो गया। दस्तखत किस पर हुए थे, मोहम्मद रसूलुल्लाह को काट करके फिर दस्तखत।
अब अगर अल्लाह के नबी अलैहि सल्लम फरमाते हैं रसूल अल्लाह का लफ्ज नहीं कटेगा, लिहाजा कभी भी छोटे मसले को पॉइंट ऑफ प्रेस्टेज नहीं बनाना चाहिए। और अगर आज में समय में आ गया, इस वक्त हमारे लिए ऑप्शन दो है, एक ऑप्शन ये है और इसके नतीजे क्या निकलेंगे, दूसरा ऑप्शन ये है इसके नतीजे क्या निकलेंगे, और ऑप्शन को सोच करके फिर ये वाला ऑप्शन जो है ये जज्बात है, ये अब ये जो है गुस्से का ऑप्शन है, इसमें एहतजाज है, ये छोड़ करके ये वाला ऑप्शन इख्तियार करना चाहिए उसमें, लेकिन अपने आप पर छुरी चलानी पड़ती। अगर ये गुर समय में आ गया और जिंदगी में इस उसूल को अपनाने में इसकी सलाहियत हो गई तो बेशुमार उलझनों से बच जाए। ठीक, तो तीन उसूल हो गए, गलती हो जाए तो माफी मांगे, गलती हो जाए तो माफ कर दें, किसी को यहां से तकलीफ ना पहुंचाए, तीन उसूल। और चौथा उसूल यह है कि छोटे मसले को बड़ा मसला कभी नहीं बनाना चाहिए, छोटे मसले को बड़ा मसला कभी नहीं बनाना चाहिए। कभी कभी छोटे मसले के नतीजे में छोटे मसले को बड़ा बनाते हैं तो घर तबाह हो जाता है, और कभी बहुत बड़े मसले को इंसान दबा देता है तो बहुत बड़ा फितना खत्म हो जाता है। अगर ये उसूल जिंदगी में अपनाए गए तो जनाब वाला देश जिंदगी खुशियों से गुजरेगी और बहुत सारे उलझनों से इंसान बचने में कामयाब होगा। अल्लाह ताला इनको समझने की तौफीक अता फरमाए और अमला की तौफीक अता फरमाए। इसके बाद फिर मैं एक बात और अर्ज करना चाहता हूं, हजरात हमारे पढ़े लिखे भाइयों में जहां उनकी पढ़ाई लिखाई की वजह से बड़ी अकलमंदी की बातें सुनने को मिलती हैं और कभी कभी यहां की नामुनासिब गलत बातें भी सुनने को मिलती हैं, लेकिन होना ये पढ़े लिखे इंसानों से उन गलत बातों में से एक बहुत ही अजीब बात जो सोसाइटी में फैली हुई है वह है आई थिंक, बस आई थिंक। यह आई थिंक बहुत सारी जगहों पर तो सही है, लेकिन जब इस्लाम में करना लगता है ना इंसान आई थिंक और आई थिंक, ये कभी कभी झारत होती है। ठीक, जनाब वाला मेडिकल में आप कभी नहीं करेंगे आई थिंक, कानून की दुनिया में कभी नहीं करेंगे आई थिंक, और इंजीनियरिंग की दुनिया में कभी नहीं करेंगे आई थिंक, साइंस की दुनिया में कभी नहीं, और जब इस्लाम आता है तो जनाब आई थिंक। मैं समझता हूं यूं होना चाहिए, आप समझते हैं यूं होना चाहिए, यही इस्लाम हर इंसान की अकल के ताबे नहीं है। बेशुमार इंसान समझते हैं इस्लाम ये होगा और होती है बाकी सोचूंगी, मैं समझता हूं ये होगा, भाई आप समझते हैं आपकी सोच है, जरूरी नहीं है इस्लाम वही होगा। या आई थिंक बाद में सोचना चाहिए, पहले यह समझना चाहिए कि इस्लामी कानून है खुद क्या, उस इस्लामी कानून के पीछे रीजन भी होता है, अकल भी होती है, सोच भी होती है, सोसाइटी पर नजर भी होती है, वो सारी चीजें होती हैं। या आई थिंक कहकर करके इंसान तजवीजें पास करता है, यूं होना चाहिए, यूं होना चाहिए, यूं होना चाहिए, वो तजवीजें इंसान के अपने पास ही रहती हैं। इसलिए कम से कम बाकी फील्डों में आप कहते रहे आई थिंक, लेकिन इस्लाम के फील्ड में आई थिंक नहीं बोलना चाहिए। क्यों नहीं बोलना चाहिए? आई थिंक आपकी थिंक ही क्या है, आपकी थिंक होगी आपके अपने फील्ड में। वह कहते हैं जो बहुत समझदार इंसान होते हैं वो कभी आई थिंक नहीं करते, वो सोचते हैं कि साहब मेरा फील्ड ये है, इसमें तो मैं अथॉरिटी हूं, लेकिन ये दूसरा फील्ड है इस बारे में तो मैं आंख बंद करके पूछूंगा इस्लाम क्या कहता है। सेम उसी तरह से जिस तरह से अगर कोई इंसान बीमार हो जाए तो आंख बंद करके डॉक्टरों को कहता है साहब जो आप बताएंगे वहां आई थिंक नहीं करते, और अगर कोई कानूनी मामला होगा तो वहां चुपचाप जो है वकील साहब से और कानून के माहिर से पूछेगा कानून इस बारे में क्या है, वहां आई थिंक नहीं करता। बेशुमार मसले ऐसे हैं कि इंसान की सोच कुछ और है और इस्लाम कुछ और है, और जब इस्लाम के उस सोच इस्लाम के उस फैसले के बारे में जब तहकीक मालूम की जाती है और पता चलता है इसके पीछे रीजन क्या है तो इंसान की आई थिंक वही रह जाती है। एक दफा एक साहब आए, कह लगे साहब मैं समझता हूं। मैंने कहा आप क्यों कहते हैं मैं समझता हूं, आपकी समझ क्या है, आपकी समझ आपके लिए बड़ी कीमती होगी, मेरे लिए तो नहीं है। और मैं कहूंगा मैं समझता हूं, आप कहेंगे मैं समझता हूं, तो इस्लाम किस चीज की समझ की रियायत करता रहेगा? इंसानों की समझ, इंसानों की सोचें अपने जज्बात की पैदावार होती हैं, जैसे इंसान की मालूमात और जैसे इंसान के जज्बात होते हैं वैसे इंसान की समझ भी होती है। यार आपके लोग क्या समझते हैं, कानून बन रहे हैं ना होमोसेक्सुअलिटी के, कानून बन रहे हैं ना लेस्बियनिज्म के, वो कहते हैं हम ये समझते हैं, तो उनकी समझ उनके लिए मुबारक हो। वह एक ऐसी सोच एक ऐसी समझ है जो जानवरों में भी नहीं मगर समझ रहे हैं, और वो आपको कहेंगे तुम बैकवर्ड हो, अपने आप को कहेंगे वो फॉरवर्ड है और मॉडर्न है, तो सोच उनकी ये है। जानवर मेल और फीमेल आपस में मिलेंगे,
उसके बाद एक तीसरा जानवर पैदा होगा। तीसरा जानवर मेल वाले को मिलेगा तो फीमेल वाले को मिलेगा, एक सवाल है, मेल और फीमेल दोनों मिले और तीसरा जानवर सामने आ गया, ये तीसरा जानवर उसको मिलेगा जिसका मेल था या उसको मिलेगा जिसके फीमेल है? वो सिमा गौ गौ कि न दांडस, बछड़ा गाय को मिलेगा कि न बैल को मिलेगा? मुर्गी ने अंडा दिया, ये अंडा जो है ये तब मुर्गी को आया जब मुर्गे के साथ उसका वक्त गुजरा है, मेल से मेल का आपस में मिलाप हुआ तब अंडा आ गया और अंडे के बाद फिर चूजे आ गए। अब ये जो मुर्गे ने चूजे दिए हैं ये मुर्गी वाले को मिलेंगे या मुर्गे वाले को मिलेंगे? सवाल है, जवाब है, जानवरों में नस्ल, जानवरों में नस्ल फीमेल को मिलती है, ठीक है। बैल और गाय का मिलाप हुआ उसके नतीजे में गाय को बछड़ा भी आ गया और दूध भी आ गया, ठीक है ना। ये दूध और बछड़ा मेल वाले को मिलेगा फीमेल वाले को मिलेगा? फीमेल वाले को मिलेगा, ठीक है ना। अब अगर कोई आके कहेगा आई थिंक मर्द और औरत का तलाक हो गई, बच्चा किसको मिलेगा, किसको मिलना चाहिए? आई थिंक का मतलब है बीवी को। मैं समझता हूं जैसे वहां फीमेल वाले को मिला इसी तरह से जवाब वाला जवाब आएगा बिल्कुल नहीं, बच्चा मिलेगा बाप को। शुरू में जब वहां उसको तो या भी इसी को मिलना चाहिए, अब वो कहेगा सारी मेहनत मां ने बर्दाश्त की, 9 महीने पेट में उसी ने पाला, दूध उसी ने दिलाया, कुर्बानी उसी की लगी, मर्द ने तो थोड़ी देर अपना वक्त गुजारा, उसके बाद फिर सारी परेशानी मां ने। तो ये बच्चा आप ये फल दे रहे हैं आप उसको जिसको कोई मेहनत नहीं लगी, मिलना चाहिए उसे जिसको सारी मेहनत लगी। आई थिंक तो यही कह रहा है, जवाब आएगा कि नहीं। अब अगली जिंदगी जिस बच्चे की जिम्मेदारियों की जिम्मेदारी है, उस जिम्मेदारी का तकाजा है कि बाप के कंधे पर यह जिम्मेदारी डाली जाए, मां के कंधे पर यह नहीं, क्योंकि ये मां बिचारी वापस आ रही है अपनी मैके बाबू को एक और ले करके। इसलिए इस्लाम ये कहता है कि बच्चा बाप के हवाले कर दो और जिम्मेदारी बाप के कंधों पर डाल दो। अलबत्त मां को शफकतों का, मां की शफकतों का तकाजा यह कि मां को बच्चे को रखने और अपने साथ रखने का हक है, खर्चे सारे बाप को, जो ही बालिग होने के करीब होगा तो बच्चा बाप के हवाले कर दिया, वरना ये मां बिचारी लटक जाएगी इसे बच्चे के साथ। तो गरज ये कि मैं जो अर्ज करना चाह रहा हूं वो ये कि इस्लाम के हर मसले के पीछे रीजन होता है, या अल्लाह का फैसला या नबी का फैसला, अकल के मुताबिक इंसानी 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 जान के तहफ्फुज़ के इरादे से। हलाल जानवर को जब अल्लाह ने हलाल कर दिया तो एक आदमी कहता है आई थिंक जब हलाल हो गया तो उसका खून भी हलाल है, तो जवाब आएगा कि नहीं। वो कहेगा नहीं, जब दूध उसका हलाल है तो खून भी हलाल होना चाहिए, जवाब आएगा बिल्कुल नहीं, खून हराम है। अब आए आपके आई थिंक नहीं चलेगा, वहां इस्लाम से पूछेंगे कुरान कहता है खून हराम है, और अब समय में नहीं आया तो अब आज का मेडिकल कहता है कि खून इंसान के डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए जहर है, इंसान खून डाइजेस्ट नहीं कर सकता, इसलिए पहले हमने हराम कर दिया। तो इंसान के आई थिंक वहां नहीं चलते, वहां तो अल्लाह का फैसला चलता है और अल्लाह का फैसला इंसान की सेहत और उसके मिजाज की रियायत के मुताबिक होता है। बहरहाल मैं जो अर्ज करना चाह रहा हूं वो ये, ईमान वाले के मिजाज होना चाहिए, अगर ये दीन का हुक्म है तो सर आंखों पर, ठीक है, दीन का हुक्म मानकर फिर गौर करें तो इसमें फायदे क्या क्या है, तब नए नए फायदे नजर आ जाते हैं, क्योंकि इस्लाम के किसी भी हुक्म में फायदे न हो ऐसा हो ही नहीं सकता। इस्लाम ने किसी चीज को हराम किया हो बिना वजह हराम किया ऐसा कभी नहीं हो सकता। जितनी चीजें इस्लाम ने हराम की हैं उसमें बहुत फायदे होंगे तब इसलिए हराम, बहुत नुकसान होंगे इसलिए हराम कर दिया, और जिन चीजों का अल्लाह ने हुक्म दिया उसमें फायदे होंगे इसलिए इस चीज का हुक्म दिया गया। कभी कभी समय में आते हैं, कभी समय में नहीं आते हैं, और कभी बहुत देर के बाद समय में आते हैं, बहुत देर के बाद। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह तआला से एक आदमी ने पूछा कि अकल बड़ी है या खुदा का फैसला? इमाम साहब ने अल्लाह का फैसला, कहता मुझे लगता है तुम अपनी अकल को आगे रखते हो। उनका बिल्कुल नहीं, हमारी अकल आगे कैसे हो सकती है? फिर इमाम साहब ने कहा जरा एक बात बताइए, एक आदमी मर गया, उसकी प्रॉपर्टी है, एक बेटा है और एक बेटी है, प्रॉपर्टी ज्यादा किसको मिलनी चाहिए? देखिए बेटा कमा सकता है, मजदूरी कर सकता है, घर के बाहर खेल सकता है, वो गाड़ी के आधार से ज्यादा मजबूत है, और इसके मुकाबले में बेटी कमजोर है, वो पर्दे वाली है, वो बाहर कहां फेरेगी, लिहाजा प्रॉपर्टी ज्यादा किसको मिलनी चाहिए, अकल क्या कहती है? उन्होंने कहा अकल ये कहती है कि बेटी को ज्यादा मिलना चाहिए, बेटे को कम मिलना चाहिए। जी हाँ, आपकी अकल यही कहती है, मेरी अकल कहती है बेटे को ज्यादा मिलना चाहिए।
पहुंचेगा। कैसे? इस बेटी के कंधों पर किसी की भी जिम्मेदारी नहीं है, इसकी अपनी जिम्मेदारी दूसरों के कंधों पर है। इसकी जिम्मेदारी बाप के कंधों पर, बाप मर चुका, अब भाई की जिम्मे। शादी होगी तो शौहर की जिम्मे, औलाद होगी तो औलाद की जिम्मे, कोई नहीं होगा तो चाचा और भतीजों के जिम्मे। तो अपनी जिम्मेदारी उसके कंधों पर है ही नहीं, और इसके मुकाबले में भाई है, उसकी जिंदगी के कंधों पर सबकी जिम्मेदारी है। आगे चलकर इस बहन की जिम्मेदारी किसी के साथ पर है, तो किसको ज्यादा मिलना चाहिए? भाई को मिलना चाहिए। अब समझ में आएगी, बहुत देर के बाद पता चलता है कि इस किसी इस्लामी हुक्म के पीछे रीजन क्या क्या होते हैं। लिहाजा मेरे भाई, मैं खुलासा बनता हूं, बात कर कंक्लूड करते हुए अब करता हूं कि इस्लाम को अपनी अकलों पर तोड़ना नहीं चाहिए। इस्लाम के हर चीज इंसानी मसलहतों के मुताबिक है, और हुक्म मान करके फिर अगर तलाश करेंगे इसमें फायदे क्या क्या है। तो ये इसलिए मैं कर रहा, बहुत सारे लोग कहते हैं कि जनाब अगर साइंस कहेगी तब हम मानेंगे, अगर रीजन कहेगा तब हम मानेंगे, और अगर हम लॉजिक कहेंगे तब हम मानेंगे। तो ये लॉजिक और ये फिलॉसफी और साइंस और ये आई थिंक, ये सारा वो एक ही चीज है। मोमिन का मिजाज ये है, अल्लाह और अल्लाह का, अल्लाह ताला फरमाते हैं वमा अला व रब्बी का, कसम है तेरे रब की, अल्लाह हुजूर को फरमाते कसम है तेरे रब की, ला युमिनून, कोई आदमी मोमिन हो ही नहीं सकता तब तक जब तक उसका मिजाज ये बने कि जो ही अल्लाह और अल्लाह के नबी का फैसला आ जाए वो कह जैसा आम होगा, और दिल से मान ले, दिल में भी कोई तंगी महसूस न करे। अला रब्बी का लाजुम हता युहक्किमू का फीमा शजरा बैनहुम, दो आदमियों के डिमांड डिस्प्यूट है, ये चाहता है मेरे हक में फैसला, ये चाहता है मेरे हक में फैसला, फैसला करने वाले ने कहा इस्लाम इसके हक में फैसला कर रहा है, ये कहना सर हमको तस्लीम है, अगर मेरा इस्लाम उसको दे रहा है मुझे तस्लीम है और दिल से मुझे तस्लीम है, तब समझा जाएगा ये ईमान है। फला रब्बी का कसम आपके रब की, ये मोमिन हो ही नहीं सकते तब तक जब तक आप किसी चीज के बारे में फैसला कर लें और वो तस्लीम कर लें और दिल में कोई तंगी महसूस न करें। और दूसरे का अल्लाह ताला फरमाते हैं इन्नमा काना कौला मोमिन इज़ा ज़र्रू इला रसूल यहकुम बिन अन यकूलू समिअना व अताना, ईमान वाले जो मिजाज जो ये है उससे कहा जाता है आओ तुम्हें अल्लाह का फैसला हम सुनाते हैं, वो कहते सवाब होगा अल्लाह रसूल का फैसला मेरे मफाद के खिलाफ, मेरी चाहत के खिलाफ, मेरी शौक के खिलाफ, मेरी तमन्नाओं के खिलाफ, मेरी अक्ल और रीजन के खिलाफ हो, मुझे तस्लीम है क्योंकि मैं बंदा हूं। अल्लाह ने ऐसा ही बंदा बनना सीखा है।